आइए जानते हैं दुनिया के सबसे कम उम्र वाले जीव। और लास्ट वाला जीव तो सिर्फ 24 घंटे ही जीवित रहता है। नंबर 7 पर है गिलहरी की एज 7 साल तक की होती है। नंबर 6 पर है एक शाही की एज 6 साल तक की होती है। नंबर 5 पर है एक लोमड़ी की एज 5 साल तक की होती है। नंबर 4 पर है हिरन की एज 4 साल तक की होती है। नंबर 3 पर है खरगोश की एज 3 साल तक की होती है। नंबर 2 पर है चूहा की एज 2 साल तक की होती है। लास्ट वाले को देखने से पहले आप लोग मानते हो कि इंडियन आर्मी अपने देश की सुरक्षा के लिए अपनी जान की परवाह नहीं करते? तो कमेंट में लव यू आर्मी और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। नंबर 1 पर है मच्छर की एज 24 घंटे ही जीवित रहता है।